आपने बहुत अच्छा किया कि आपको मतलब कि अभी अभी जल्दी में ही दर्द हुआ और आप ट्रीटमेंट लेने आ गए। किसने बताया हमारे बारे में आपको? रेलवे के एक टीटी ने बताया सर। वो ट्रीटमेंट लेके जा चुके थे हमारे पास से? हाँ जा चुके। ठीक थे वो? हाँ ठीक थे। अच्छा ठीक है। एकदम दांत चुपका के ढीला रखिए गर्दन, एकदम कहाँ से? एकदम ढीला। कहाँ से? बस ढीली छोड़िए। ये कृष्णा मोहन, इनको जो है इनकी एमआरआई मैंने रीड करी थी। एमआरआई में बिल्कुल इनको माइल्ड प्रॉब्लम थी। हमें बहुत अच्छा लगता है कि प्रॉब्लम आपको कुछ दिनों में प्रॉब्लम बनी हो और आप टाइम पर आ गए हमारे पास। इन्होंने बीमारी को बनने नहीं दिया, इन्होंने डिसीजन लिया कि मैं अभी ट्रीटमेंट लेना चाहता हूँ। और कैसे किसने बताया हमारे बारे में आपको? आपके बारे में सर रेलवे के गोरखपुर के एक टीटी थे, वही हमको बताएं। ट्रीटमेंट लेके गए थे वो? ठीक है, हाँ वो लेकर गए थे, वो ठीक है। वो कहें कि वहीं चले जाइए अच्छा अच्छा। अलीगढ़। हाँ तो आपने हमने इन्हें एक सीटिंग दी है, हमने कहा था एक सीटिंग की जरूरत है, अब इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। और दूसरी चीज़, आप कहाँ से हैं? हम हैं सर सिद्धार्थनगर जिला। सिद्धार्थनगर जिला से हैं। तो हमने आपको ट्रीटमेंट दिया, आपको अब कैसा लग रहा है? अब ठीक लग रहा है सर। ठीक लग रहा है, ठीक है। और जो भी आप बोलना चाहते हैं, जो भी आपको मन में है, जो आप बोलना चाहते हैं, बोलिए ज़रा। यहाँ हम आए, हमको L4-5 में दिक्कत थी, जी नस दबा हुआ था। जी जी। और यहाँ आए तो यहाँ ट्रीटमेंट हुआ, जिससे हमको आराम है। आराम जी। तो और मैंने क्या कहा था आपसे? और मैंने क्या कहा था कि आपको हल्की फुल्की दिक्कत, हल्की फुल्की दिक्कत है था हमको। हाँ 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 जी ठीक है। तो इन्होंने जल्दी ठीक हो जाएंगे। अब जल्दी ठीक हो जाएंगे। हाँ हाँ। तो इन्हें अब मैंने इनसे ये भी कह दिया है कि कुछ दिनों बाद इनको क्या लगा देना, क्या लगाना है इसको? इसको जला देना। जला देना, हाँ कुछ दिनों बाद। ठीक है, मैंने ये बोला ना आपसे? जी। हाँ हाँ।